में खड़ी रहते साइकिल स्टैंड में 12 बजे तक आई लग गई है बारिश की वजह। तो हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग, वेलकम बैक टू अनदर व्लॉग। कैसे हो आप सभी? एंड आई होप कि आप लोग बढ़िया होंगे। तो आज का जो ब्लॉग होने वाला है वो होने वाला है अपनी बाइक की सर्विस का। तो आज हम लोग जा रहे हैं बजाज की एजेंसी नहीं जाएंगे, सर्विस सेंटर जाएंगे। और जो सर्विस सेंटर है वो एजेंसी से दूर है, मतलब मेरे घर से तो बहुत पास पड़ता है, एजेंसी दूर पड़ती है। तो अभी जा रहे हैं सीधा एजेंसी और कराते हैं उसकी सेकेंड सर्विस है आज। अभी तो हम लोग निकल चुके हैं अपने घर से और जो सर्विस होनी थी वो 4000 से 4500 के बीच में होनी थी। और अभी जो बाइक चल चुकी है वो 5000 से भी प्लस चल चुकी है, रेट हो गया। तो सीधा चलते हैं पहले सर्विस सेंटर, उसके बाद देखते हैं कि क्या रहने वाला है सब लोग। तो जी आज पेपर है स्कूल वालों का। तो अभी हम लोग आ चुके हैं बजाज के शोरूम मंगलम सर्विस। वॉशिंग नहीं हो पाएगी भैया। वॉशिंग ना हो पाएगी? क्यों? वॉशिंग मशीन खराब हो गई है, मशीन टूट गई है। कोई ना, तुम सर्विस करो, वॉशिंग तो हम करा लेंगे। तो सीन कुछ ऐसा गाइस कि वहाँ पे वॉशिंग मशीन खराब थी। तो भाई अगर गाड़ी वॉश नहीं होगी तो गंदी लगेगी। तो पहले मैंने सोचा कि गाड़ी पहले वॉश कराते हैं, उसके बाद सर्विस के लिए देंगे। तो अभी निकलते रहेंगे वॉश सेंटर पे, उसके बाद देखते हैं। अगर एक बारी बाइक गिर जाएगी ना तो उसके बाद ये रहेगा कि भाई वो लोग पॉलिश कर देंगे अच्छे से। अगर नहीं निकलवाता हूँ तो गंदी भी लगेगी गाड़ी, और बहुत ज़्यादा गंदी हो भी चुकी है। और यहाँ पे 3 दिन से बारिश हो रही है। तो अभी आ चुके हम लोग वॉश सेंटर। तो अभी आ चुके हैं भाई वॉशिंग सेंटर। पहले बाइक वॉश कराते हैं। देख रहे हो कितनी गंदी हो रखी है बाइक, तो बहुत ज़्यादा गंदी हो रखी है। तो पहले वॉश करा लेते हैं, उसके बाद चलते हैं सीधा सर्विस सेंटर पे। सो फ्रेंड का कभी हो चुकी है बाइक वॉश। अब चलते सीधा एजेंसी। ये है कुछ गाड़ी का फिल्टर, इस तरीके का है कुछ। कितना गंदा हो गया, हमने दूसरा पड़वा दिया। बट ऑयल पड़ा था इसमें, ये वाला। सर्विस भी हो चुकी है, अभी ऑयल लीक हो रहा है यहाँ से। सर्विस हो चुकी है, पॉलिश बची है, करवाते फिर निकलते। टेस्ट ड्राइव, लो जी ये लेना है टेस्ट राइड मेरी गाड़ी से। लो जी ये मेरी गाड़ी से टेस्ट ड्राइव लेने आए मंगलम ऑटो वाले। इनने बिल्कुल गाड़ी की ऐसी तैसी मार दी। मैं भी हम वहाँ खड़े होकर यही सोच रहे थे कि भाई हो ना जाए कुछ नहीं। हाँ मैं स्टैंड में खड़ी रहते साइकिल स्टैंड में 12 बजे तक आई लग गई है बारिश की वजह से। मुझे मैं एक महीना हुआ भाई अंकल जी वास्तव में अंदर देख लो गलती वाले ये सबने माँ बता रहे हैं, गलती तेरी है। पैसा तो देने में तैयार है। सो गाइस सीन अभी ये हुआ है कि हम आए थे मंगलम ऑटो अपनी बाइक की सर्विस कराने के लिए। बट जो सर्विस के बाद, सर्विस तो होगी, सर्विस के बाद जो टेस्ट राइड लेने के लिए बंदा गया, उसने क्या किया, गाड़ी का एक्सीडेंट मार दिया। तो एक लड़की थी साइकिल वाली, उसकी साइकिल तोड़ दी। तो साइकिल तो अभी ठीक होने के लिए गई है, लेकिन उसने हमारी बाइक की जो चाबी है वो रख ली है अपने पास। तो अभी पहले चाबी का वेट करते हैं, उसके बाद निकलते हैं। बाकी जो क्लिप है वो आप लोगों ने देख ही ली होगी पहले, और बाकी जो नहीं है वो मैं आपको बाद में दिखा दूँगा। सो भाई साहिल आ चुका है भाई, चाबी लेके दूसरी बाइक की। अब बाइक लेते फिर चलते सीधा उसी के पास, उससे सेकंड चाबी रिसीव करेंगे।
तो फाइनली गाइस अभी चाबी तो आ चुकी है। अब जा रहे हैं हम अपनी उसी लड़की के पास जिसने चाबी निकाली थी। अब उसको जलाना तो रहेगा ही भाई, क्योंकि बाइक आ चुकी है अपने हाथ में। और वहाँ से अगर चाबी नहीं मिलती तो चाबी मैं कल ले लूँगा। एजेंसी वालों से मेरी बात हो गई है, वो बोल रहे भाई कल ले लेंगे चाबी। तो अभी चलते हैं उस लड़की के पास। ट्राई तो कर ही लेते हैं, मिल जाती तो ठीक है, नहीं तो फोन आएगा बार बार। हो गई? अब तो चाबी दे दो कम से कम। अरे बहन जी चाबी दे दो अब तो। कोई बात ना, चाबी मत ले लेंगे एजेंसी तो। वो तो मैं ले जाऊंगा, एक तो चाबी मंगा ही ली मैंने दूसरी। एक चाबी तो है तुम्हारे पास, हाँ तो बस पासे चलाओ, मस्त चलाओ, कोई दिक्कत नहीं ना, रोटी खा ली हो मजे का। मस्त चलाओ, कोई दिक्कत नहीं ना, रोटी खा ली हो मजे का। हाँ जाओ जाओ ज्यादा ठीक है। तुम्हारे पास तो अभी भी उसको चाबी देने का बिल्कुल मन ही ना है, बट कोई ना, हमारे पास तो आ गई दूसरी चाबी। अब हम जा रहे हैं सीधा घर। सीधी तो देख ही लिया भाई आप लोगों ने। अब यार आगे ठुक गई, कंटेंट मिल गया हमें अच्छा खासा। अब जा रहे हैं हम सीधा घर। अरे हम सीधा घर। तब से गाड़ी नहीं दे देता उसको। तो आज का ब्लॉग हम लोग यही समाप्त करते हैं गाइस। एंड आई होप कि आप लोगों को ये वीडियो भी पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, एंड चैनल पे नहीं हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं इसी के साथ एक और नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय।